देखो मिसिंग कितना ज्यादा कर रहा है वो देखो। लाइव डाटा में अगर आप देखोगे, देखो एक नंबर इंजेक्टर देख रहे हो कितना मिसफायर कर रहा है, ये देखो। और ये देखो 2 नंबर प्रॉपर है, 3 नंबर प्रॉपर है, लेकिन 1 नंबर देख रहे हो कितना तगड़ा मिसफायर कर रहा है, कितना तगड़ा मिसफायर कर रहा है। देखो 1 नंबर सिलेंडर देख रहे हो, एक इंजन का लाइट आ रहा है और ईपीसी का लाइट आ रहा है, 3 फुल कोड आ रहे हैं इसमें। अब ध्यान से आप देखेंगे तो 1 नंबर इंजेक्टर का सॉकेट बनाया हुआ है, अगर इसमें लूज कनेक्शन होगा या वायरिंग में कुछ प्रॉब्लम होगा तो भी ऐसा इशू क्रिएट होगा। तो सबसे पहले हम इस सॉकेट को निकाल के चेक करेंगे, पिन विन लूज तो नहीं है, और वायरिंग इसकी चेक करेंगे। गाड़ी है VW की एमियो पेट्रोल, सॉकेट के पिन में था लूज कनेक्शन, तो पिन को फिक्स कर दिया है और वायरिंग को भी प्रॉपर इसके अंदर एडजस्टमेंट कर दिया है। अभी वह स्टार्ट करके देखते हैं, स्टार्ट करो। चलता हूँ स्कैनर पे, तो 1 नंबर सिलेंडर देखिए 0 नो मिसिंग, 2 नंबर देखेंगे तो कोई मिसिंग नहीं, 3 नंबर देखेंगे कोई मिसिंग नहीं। देखिए देखिए 1 नंबर सिलेंडर बिल्कुल ही मिसिंग नहीं हो रहा है, एकदम 0। 2 नंबर देखेंगे तो 0, और 3 नंबर पे अगर आप आएंगे 3 नंबर भी देखेंगे 0, मतलब सारे सिलेंडर तीनों अब एकदम परफेक्ट काम कर रहे हैं। पानी का बोतल देखिए और इंजन का वाइब्रेशन देखिए। फाइनल एक बार स्कैन करके देखते हैं, नो DTC। अब गाड़ी को स्टार्ट करके अब चेक करते हैं, एक बार स्टार्ट करो। देख रहे हैं तो कोई भी लाइट नहीं है, सब कुछ एकदम चला गया, फर्स्ट क्लास हो गया गाड़ी। स्कैनर है लॉन्च का स्कैन प्लस X। कभी कभी प्रॉब्लम बहुत छोटा होता है, सॉकेट में लूज कनेक्शन हो सकता है या वायरिंग में भी कभी कभी लूजनेस हो जाता है, तो इस तरीके से सॉकेट और वायर भी चेक कर लीजिए और स्कैनर से जरूर कंफर्म कीजिए।